एवरीवन। सूखी खांसी से छुटकारा पाने के 7 घरेलू उपचार। 3 से 4 गुनी लौंग चबाने से अगले ही मिनट खांसी कम हो जाएगी। गर्म पानी में शहद मिलाकर पिए। 1 कप गर्म पानी में नींबू की कुछ बूंदें निचोड़कर इसे घुट घुट करके पिए। काली मिर्च की चाय या काढ़ा पीना। 1 चम्मच सरसों के बीज के 1 कप गर्म पानी में डालकर पिए। आधा कप उबले पानी में चुटकी भर हल्दी किसी काली मिर्च डालकर चाय की तरह पिए। नमक के पानी से गरारा करने के बलगम साफ होती हैं। दोस्तों, मेरी वीडियो अच्छा लगे शेयर लाइक जरूर करें। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।